हाय फ्रेंड्स आउ गोटे क्लास को आपको स्वागत। आज आम पढ़ा आर्क वेल्डिंग विषय में। गैस वेल्डिंग में भी कवर पूरा टोटल सब जिन पढ़ी दीजिए गैस वेल्डिंग आउ सेमती किसी ना जॉइंट्स हैं। आज पढ़ा आम आर्क वेल्डिंग गोटे क्लास रे बोधे सरी चेष्टा करी क्लास रे आर्क वेल्डिंग टोटल बुझे देवाई। जो मैंने सब्सक्राइब करना सब्सक्राइब कर दिखाँ चैनल को, तो ये आपको काम आसो। या पर जो नेक्स्ट वीडियो आसो सी तुमको बढ़िया भल भल वीडियो सब मिल जो मैंने स्टूडेंट से मैंने पढ़ी डिटेल्स बुझीपारे। कमेंट बॉक्स में तुम लिखिपर तुम डाउट भी क्लीयर हो पार। तो आर्क वेल्डिंग विषय पढ़ा। तो आर्क वेल्डिंग कौन ना नॉर्मली जो वेल्डिंग रे आर्थ यूज हो करेन्ट यूज हो तुम कौन कह इलेक्ट्रोड यूज हो से जगह आम आर्क वेल्डिंग कहूँ। तो ये कौन कौन सब आसो आर्क वेल्डिंग रे आमर आसो चिपिंग हामर करेन्ट आसो एसी डीसी मोटर दरकार एसी डीसी जनरेटर दरकार है आर्थ केबल दरकार इलेक्ट्रो होल्डर दरकार वायर ब्रश दरकार। हाँ तो मुझे टे कहीदे ना बुझीपार। तो चिपिंग हामर कौन हाई कार्बन स्टील गोटे मेटाल तैयारी होता है तार वन एज कौन होता है शार्प होता है अदर एज मैंने आउ गोटे गोटे पाख चिजेल भाया हो आ गोटे सैड्र भी कौन कह गोटे सैड चिजेल टाइप रही आ गोटे सैड जस्ट एमती एज शार्प एज हो बुझीगला गोटे शार्प एज हो आ गोटे सैड चिजेल भाया हो आम चिपिंग हामर कह। चिपिंग हामर कौन मैं चिप वेल्ड हो सारा ना वेल्ड हो सारापर से कौन ना माने मेटाल जो तो फिनिशिंग करने चिपिंग हामर यूज हुए। किसी कार्बन जो माही से कार्बन को भी सफा करने चिपिंग हामर यूज हुए। चिपिंग हामर यूज कर सारापर वायर ब्रश मारा जाए जो चिपिंग हामर हो चिपिंग हामर चिपिंग कर सारा कौन गोटे प्रॉपर्ली क्लीन करने वायर ब्रश मार दिया जाए। वायर ब्रश भी से टाइप गोटे काठर थी तार गोटे बाहर थी वायर ब्रश कह जाए। वेल्डिंग हैंड स्क्रीन कौन ये कौन प्रोटेक्ट फ्रॉम रेडिएशन ये बहुत इंपोर्टेंट जोटा कि तुम मुहर विभिन्न प्रकार हेलमेट भी आसला हैंड स्क्रीन आसला साइड स्क्रीन आसला बहुत गुड़ा जोटा कि आम रेडिएशन को आम आखिरे डायरेक्ट रेडिएशन बाजिले बहुत खराब से यूज हुए। आउ कौन ना टंग यूज हुए टंग माने हूँ वेल्डिंग तुम टंग जान माने हूँ हैंडल द हॉट मेटाल मान तुम हॉट मेटाल को धरियापाई आम टंग यूज करता। आउ गए कौन ना इलेक्ट्रोड होल्डर में जो तुम इलेक्ट्रोड को होल्ड कर इलेक्ट्रो होल्डर यूज आउ आर्थ क्लैंप रोचे आर्थ क्लैंप विथ केबल आर्थ क्लैंप रेबल जोटा कि आर्थिंग रे सप्लाई दिया वेल्डिंग टेबल जो तुम वेल्डिंग कर गोटे वेल्डिंग टेबल रोचे से वेल्डिंग टेबल नेक्स्ट एप्रन ये कौन ना प्रोटेक्ट योर बॉडी जे भी तुम वेल्डिंग कर गोटे कौन गोटे एप्रन टाइप बॉडी में पकईदेव जोटा कि तुम बॉडी को प्रोटेक्ट कर। नेक्स्ट हूँ हैंड ग्लोव्स जोटा कि हैंड ग्लोव्स मेड ऑफ लेदर सी लेदर थ्योरी सी कौन कर ना प्रोटेक्ट फ्रॉम इलेक्ट्रिक शॉक तुमको इलेक्ट्रिक शॉक रू बचेब आउ हीट रू बचेब आउ स्पार्टर माने जो चिप्स पिप्स गुड़ा तुम हाथ को डायरेक्ट पलि आस वेल्डिंग कर ना कि स्पार्क गुड़ा पलि आस बचे। आर्क वेल्डिंग कौन हुए ना इलेक्ट्रिसिटी कन्वर्टेड टू हीट बुझेगा इलेक्ट्रिसिटीटा आम इलेक्ट्रिसिटी ही करूँ ना आर्क वेल्डिंग इलेक्ट्रिसिटी कन्वर्ट टू हीट को पलि आस केमती ना हाई एम्पियर रू लो वोल्टेज लिखा पड़े बहुत इंपोर्टेंट इलेक्ट्रिसिटी कन्वर्ट टू हीट है हाउ हाई एम्पियर लो वोल्टेज हाई एम्पियर लो वोल्टेज हाई एम्पियर लो वोल्टेज and heat is supplied by arc welding machine both end AC and DC supply for arc welding है
এটা ইলেक्ट्रिसिटी कन्वर्टेड टू हीट हाई एम्पियर टू लो वोल्टेज हीट इज सप्लाई बाय आर्क वेल्डिंग मशीन है आर्क वेल्डिंग मशीन जो अच्छी ना सी कौन कर हीट सप्लाई कर बोथ एसी एंड डीसी सप्लाई फॉर आर्क वेल्डिंग रे बोथ एसी आउ डीसी दुटा सप्लाई यूज हुए एसी माने हूँ अल्टरनेट करंट डीसी माने हूँ डायरेक्ट करंट है एसी आउ डीसी एसी मशीन एसी मशीन कौन ना ये रिवर्स इट डायरेक्शन फ्लो ये रिवर्स मन रखते पड़ो इट रिवर्स इट डायरेक्शन इट रिवर्स इट डायरेक्शन एसी मशीन कौन हो इट इज रिवर्स डिटेक्शन फ्लो 50 to 60 साइकिल फॉर सेकेंड 50 to 60 साइकिल पर सेकेंड मन रखते पड़े एसी मशीन हूँ रिवर्स डायरेक्शन जो 50 ରୁ 60 साइकिल पर सेकेंड से सप्लाई दूसरी है आउ डीसी टा हूँ डायरेक्ट करंट जोटा कि फ्लो कॉन्स्टेंटली इन वन डायरेक्शन डीसी मशीन हूँ एसी माने हूँ अल्टरनेट करंट डीसी माने हूँ डायरेक्ट करंट डीसी मशीन हूँ इट्स सप्लाई फ्लो कॉन्स्टेंटली वन डायरेक्शन इज ओनली वन डायरेक्शन खाली वन डायरेक्शन मन रखते एटा हूँ एसी टा हूँ रिवर्स डायरेक्शन ये हूँ वन डायरेक्शन एसी आर्क वेल्डिंग मशीन तापर मैं पढ़िया एसी आर्क वेल्डिंग मशीन मतलब एसी आर्क वेल्डिंग मशीन कौन आगे जानवा दरकार वेल्डिंग मशीन कौन गोटे एसी वेल्डिंग ट्रांसफॉर्मर थाए है ये कौन करे एसी वेल्डिंग ट्रांसफॉर्मर टा कन्वर्ट एसी मेन सप्लाई इनटू एसी वेल्डिंग सप्लाई एसी मेन सप्लाई रु एसी वेल्डिंग सप्लाई करे तो एसी मेन सप्लाई किसे हो ना हाई वोल्टेज लो एम्पियर है एसी मेन सप्लाई है एसी मेन सप्लाई है कौन मन रख बहुत इंपोर्टेंट हाई वोल्टेज लो एम्पियर हाई वोल्टेज लो एम्पियर है एसी मेन सप्लाई हाई वोल्टेज लो एम्पियर एसी वेल्डिंग सप्लाई तापर कौन एसी वेल्डिंग सप्लाई हम एसी मेन सप्लाईटा कौन कौन आसला मेसीन पाक ट्रांसफॉर्मर पाक हाई वोल्टेज लो एम्पियर ही आसला तापर सी कौन कर एसी मेसीन जो तुम रहा जो वेल्डिंग मेसीन सी एसी वेल्डिंग सप्लाई हाई एम्पियर लो वोल्टेज ये कौन कर हाई एम्पियर लो वोल्टेज जस्ट बिफोर इट है ये गला एसी वेल्डिंग सप्लाई तार अपोजिट हाई वोल्टेज लो एम्पियर थी सी जो कर सी जो तुम एसी वेल्डिंग सप्लाई कर हाई एम्पियर लो वोल्टेज कर तापर कौन है ट्रांसफॉर्मर एसी मेन सप्लाई वोल्टेज जोटा कि 220 रु केते आसे यार वोल्ट 220 रु 440 वोल्ट केते आसे 220 टू 440 वोल्ट आसे ना एतकी वोल्ट रे आसला हाई वोल्टेज आसला लो एम्पियर आसला जेतले सी वेल्डिंग सप्लाई ताको दबो केते दबो 40 टू 100 वाट लो वोल्टेज एडी हाई वोल्टेज 220 टू 440 वोल्ट आसला एडी लो वोल्टेज केते 40 टू 100 वोल्ट रे तुमको आसबो करंट हां एसी आर्क वेल्डिंग मशीन नॉन सुइटेबल फॉर नॉन फेरस मेटल मन रखते बड़ी not suitable for non-ferrous metal बुझीगला आ किसी डाउट थी कमेंट सेक्शन में कहिए ठीक है खाली 1 सेकंड तो एसी आर्क वेल्डिंग मशीन जान लो आउ तापर खाली टिके कहि जो डीसी आर्क वेल्डिंग मशीन डीसी आर्क वेल्डिंग मशीन को गोटे रेक्टिफायर सेट थाए रेक्टिफायर सेट काम होला
एसी रु डीसी को कन्वर्टेड करिवो सेटा को कहजे रेक्टिफायर सेट आ एटा कोन एसी रु डीसी को सप्लाई को एटा कोन डीसी करंट जोड़ा हो सुइटेबल फॉर फेरस और नॉन फेरस मेटल।